अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैं भाई रिजवान बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके लिए लाड लेकर आया हूँ 15 बकरों की लाड माशाल्लाह, क्वालिटी वाले और एक नंबर बकरे माशाल्लाह। ये जोकर मक्खी चीना शेरा प्रिंट राजनपुरी गुलाबी जोकर 4 नस्लें इसमें मौजूद है 15 बकरों में से माशाल्लाह। ये देखे शेरा प्रिंट बकरा माशाल्लाह और ये मक्खी चीना खड़ा हुआ है माशाल्लाह। चीज़ देखें और क्वालिटी देखें माशाल्लाह, क्वालिटी देखें माशाल्लाह, चीज़ को देखें। कोई भी आना चाहता है तो भाई रिजवान गोट फार्म का विज़िट भी कर सकता है। डेरा गाजी खान माशाल्लाह आ सकते हो माशाल्लाह। मैं आपको एक साथ भी दिखाऊंगा सारे बकरे माशाल्लाह। चीज़ देखे और क्वालिटी देखे, बड़े वज़न वाले। एज इनकी दोस्तों 50 से लेकर 65 किलो तक इनकी वज़न है माशाल्लाह। सारे 2 दांत और क्वालिटी वाले वज़न वाले बकरे। मैं सारे आपको चला फिरा कर दिखाता हूँ भाई, कैमरे से चला फिरा करो। और ये देखिए माशाल्लाह कुल टोटल 15 बकरे हैं माशाल्लाह, राजनपुरी भी मिक्स। और दोस्तों इनका रेट मैं आपको व्हाट्सएप पर बताऊँगा माशाल्लाह। क्वालिटी वाले बकरे और झालर वाले माशाल्लाह। कार्गो सर्विस की सहूलत आल पाकिस्तान में है माशाल्लाह। दोस्तों कार्गो की सहूलत आल पाकिस्तान में अवेलेबल है माशाल्लाह। भाई रिजवान गोट फार्म का विज़िट करें और रब्ता नंबर स्क्रीन पर मौजूद है 0313 62 81 305 माशाल्लाह। बड़े ही वज़न वाले सारे के सारे 15 बकरे। रेट बड़ा मुनासिब सा रेट होगा माशाल्लाह, बिल्कुल मुनासिब। मैंने आपको इनका वज़न भी बता दिया है। 50 से लेकर 65 किलो केजी तक बकरे सारे मौजूद हैं इनमें से माशाल्लाह। क्वालिटी वाले बकरे और वज़न वाले माशाल्लाह। इनके वज़न चेक करो कितने बड़े बड़े वज़न है माशाल्लाह। रेट बड़ा मुनासिब होगा। मैं रेट व्हाट्सएप पर तय करूँगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर कॉल नंबर स्क्रीन पर मौजूद है 0320 500 पूरा 6849। ये मेरा नंबर है माशाल्लाह। और चीज़ देखें और क्वालिटी देखें। जैसा कि मैंने आपको बताया कार्गो की सहूलत आल पाकिस्तान में। कोई भाई आना चाहता है तो डेरा गाजी खान का विज़िट कर सकता है हमारे फार्म भाई रिजवान गोट फार्म का माशाल्लाह। बकरे देखे और बकरों की क्वालिटी देखें, एक नंबर वाले बकरे सारे आज आपको दिखा रहा हूँ। बड़े वज़न वाले और माशाल्लाह मोटे ताज़े बकरे माशाल्लाह। ये देखें दांत सब के 2 हैं, कोई 6 दांत नहीं है, कोई खीरा इनमें मौजूद नहीं है माशाल्लाह। चीज़ें चेक करें और क्वालिटी देखें माशाल्लाह भाईजान, एक नंबर चीज़ और क्वालिटी वाली माशाल्लाह माशाल्लाह। बकरे देखें और क्वालिटी देखें, बड़े ही वज़न वाले बकरे माशाल्लाह। इनके वज़न माशाल्लाह, वज़न देखें कितने खूबसूरत और कितने वज़न वाले माशाल्लाह माशाल्लाह। जितनी भी तारीफ़ करे उतनी कम है दोस्तों इनकी। कोई भाई अगर 1-2 लेना चाहता है वो भी मिल सकते हैं कुर्बानी, अपनी कुर्बानी के लिए। कोई अगर जितने बकरे चाहिए 100 150 200 जितने चाहिए मिल सकते हैं हमारे पास बकरे माशाल्लाह। और माशाल्लाह चीज़ देखें, क्वालिटी देखें, एक नंबर माशाल्लाह। और माशाल्लाह ये देखें कितने मोटे बकरे हैं माशाल्लाह। रेट के हवाले से मैंने आपको व्हाट्सएप पर बताना है। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें माशाल्लाह, ताकि मज़ीद आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। मेरे यूट्यूब चैनल भाई रिजवान गोट फार्म को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है ताकि मज़ीद अच्छी वीडियो आप दोस्तों को मिलती रहे। और ना में घंटे के निशान को दबाना ना भूलें माशाल्लाह। ये देखें इनके फेस चेक करें और क्वालिटी वाले बकरे और माशाल्लाह ये चेक कर सकते हो। लाड की लाड माशाल्लाह 15 बकरों की लाड है, एक नंबर। और बड़े गुलाबी बकरे सारे माशाल्लाह, अबलग बीतल और मक्खी चीने मिक्स राजनपुरे भी। अब इनके वज़न आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कितने मोटे और हैवी बकरे हैं माशाल्लाह। और ये देखें इनकी हाइट, ये चीज़ देखें माशाल्लाह कितने मोटे बकरे हैं माशाल्लाह। ये चीज़ हाथ लगाएं, वज़न वाले और बड़े मोटे बकरे माशाल्लाह। जी भाइयों ठीक है माशाल्लाह। ये चीज़ आपने देख दी है माशाल्लाह। इनके वज़न देखें, अभी मेले कुछ हैं 2 दांत, सब के सब 2 दांत बकरे माशाल्लाह। चीज़ चेक करो। मैं वीडियो भी ख़त्म करता हूँ। मेरी एक ही रिक्वेस्ट होती है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे पेज को फॉलो करें। मैंने रब्ता नंबर आपको बता दिया था 0320 28। मैंने रब्ता नंबर जिस तरह आपको बता दिया था, सॉरी मैं भूल गया, 0320 500 पूरा 6849। ये मेरा नंबर है दोस्तों माशाल्लाह, स्क्रीन पर भी मौजूद है। जल्दी से जल्दी रब्ता करें। इंशाल्लाह अभी वीडियो ख़त्म करता हूँ। अल्लाह हाफिज़।